हेलो एवरीवन, वेलकम टू स्टडी रंबल। आज के इस छोटे से सेशन में हम कुछ ऐसे डेज कवर करेंगे ईयर के जिस दिन आपको डे एंड नाइट के कुछ स्पेशल फीचर्स देखने को मिलते हैं। अब देखिए, ऐसे डेज को हम सॉल्स्टिस कहते हैं और इक्विनॉक्स कहते हैं, ठीक है। सो देखिए, सबसे पहले आपका समर सॉल्स्टिस जो कि आपका जनवरी 21 जून को आता है। काफी बार आपका 20 और 22 जून को भी आपको देखने को मिलेगा। अब देखिए, इस दिन क्या होता है, जो आपका नॉर्थन हेमिस्फेयर है यहाँ पर आपका लॉन्गेस्ट डे होता है, वहीं साउथन हेमिस्फेयर आपका शॉर्टेस्ट डे होता है। यानी आप कह सकते हैं कि आपको जो साउथन हेमिस्फेयर है यहाँ पे आपको लॉन्गेस्ट नाइट देखने को मिलेगी 21 जून को, ठीक है। इसके बाद देखिए, इसका उल्टा है विंटर सॉल्स्टिस, आपका 21 दिसंबर को होता है। इस दिन क्या होता है, आपका जो नॉर्थन हेमिस्फेयर है यहाँ पर आपको शॉर्टेस्ट डे देखने को मिलता है और वहीं साउथन हेमिस्फेयर आपको लॉन्गेस्ट डे देखने को मिलेगा, ठीक है। इसके अलावा देखिए, आपके दो दिन होते हैं 21 मार्च एंड 23 सितंबर, ये आपके इक्विनॉक्सेस होते हैं। यानी इस दिन क्या होता है, आपकी जो डे नाइट की ड्यूरेशन है वो बराबर हो जाते हैं, जितना लंबा दिन होगा उतनी लंबी रात होगी, ठीक है। सो मैं उम्मीद करता हूँ आपको जो इक्विनॉक्स और सॉल्स्टिस का जो अंतर है समझ में आ गया होगा। आपका कब कब सॉल्स्टिस पड़ता है, कब कब इक्विनॉक्स पड़ता है, ये भी आपको चल गया होगा पता। चलिए मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक आप इस तरह से पढ़ते रहिए, नोट्स आते रहिए। बाय, टेक एंड कीप प्रिपरेइंग फॉर योर एग्जाम।